दोस्तों, मैं फिर से आ गया। ये देखो यहाँ पे क्या है। ये देखो कितना सुंदर एक घर बना हुआ है। वाओ, यहाँ पे लियो कार है। ये देखो एक लियो कार, ये देखो दो लियो कार। वाओ बहुत सुंदर। वाओ यहाँ पर मिनी आ रहा है। वाओ, हाय मिनी, तुम कहाँ जा रहे हो? मैं थोड़ा घूमने निकला हूँ, चलो घूम के आते हैं। ला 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 ला, ओह मैं गिर गया। यहाँ पे पत्थर गिरा हुआ है। किसे यहाँ पे पत्थर गिरा हुआ है। हेल्प हेल्प करो, कोई हेल्प करो। आ रहा हूँ मैं, रुको, मैं अभी आ रहा हूँ, रुको। ये मैं आ गया। मिनी तुम गिर गई कैसे? रुको मैं तुम्हें उठाता हूँ। थैंक यू मुझे उठाने के लिए, लेकिन इसको तो हटाना पड़ेगा। मैं गिर गया और कोई भी गिर जाएगा। प्लीज इसे हटा दो, प्लीज प्लीज इसे हटा दो। इस पत्थर को हटाओ, नहीं तो क्या होगा, मैं गिर गया और कोई भी गिर जाएगा। तुम हटा दो। ओके मैं आ रहा हूँ। मैं आ गया। थैंक यू दोस्त आने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखो मैं आ गया, चलो काम करते हैं। ओके ओके चलो, ओके चलो। मैं पत्थर को उठा के देता हूँ, रुको। या ये जल्दी जल्दी करो दोस्त, सारा हो जाएगा। अभी क्या भी, रुक जाओ थोड़ा, मैं अभी क्या भी सब दे देता हूँ, हो जाएगा अभी। बहुत सारा था ना, ये देखो हो गया। थैंक यू यार, ये काम करने के लिए थैंक यू। यहाँ पे बहुत सुंदर लग रहा है अभी, थैंक यू। ओके मैं इसको लेके चला जाता हूँ, रुको। तुम चले जाओगे, मैं भी जाता हूँ। बाय बाय, टाटा। मैं इसको लेके जाता हूँ। चलो जहाँ पे ये पत्थर गिरा हुआ है, चलो उस तरह इस पत्थर को फेंक देते हैं। नहीं तो कहाँ फेंकूं? चलो इसको लेके जाते हैं। वाओ वाओ, कहाँ लेके जाए, कहाँ कहाँ लेके जाए इसको? वाओ कैसा, कहाँ फेंके? ढूंढो ढूंढो। वो यहाँ पे गिरा हुआ है पत्थर सारे, यहाँ पे फेंक देता हूँ। ओके ओके यहाँ पे फेंक देता हूँ, ये फेंक दे रहा हूँ। हाँ गिरा गया इधर। थैंक यू दोस्तों, ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना। बाय बाय दोस्त, बाय।